हेलो साथियों, नमस्कार सभी को। आशा करता हूँ आप लोग बहुत अच्छे से होंगे। आज मैं एक जड़ी के बारे में बताऊँगा साथियों। आप लोग सपोर्ट नहीं कर रहे हैं, ना देख रहे हैं, ना सब्सक्राइब कर रहे हैं। मैं देसी उपचार बता रहा हूँ, फिर भी बताइए, कोई फेक वीडियो तो बना नहीं रहा हूँ। साथियों, ये अड़ूसा है, इसके बारे में हम बताएंगे। इसको ध्यान से देख लीजिए। लाइए दिखाइए, ये अड़ूसा है। ये अड़ूसा है। इसका पत्ता तोड़ के और सुबह और शाम इसको पत्ता तोड़ लीजिए थोड़ा सा, और इसको पका के और काली मिर्च का पाउडर चिटकी भर, एक चिटकी पाउडर बना के, और एक गिलास पानी में इसको पत्ता इतना तोड़ के और एक गिलास पानी में पका के उसमें चिटकी भर जो पीपर का पाउडर होता है उसको डाल दें। और फिर पकने के बाद उसे सुबह खाली पेट और शाम को खाली पेट आप पीते रहें। जैसा भी श्वास की समस्या होगी, अगर कंटिन्यू आप पिएंगे तो खांसी और श्वास में बहुत उत्तम लाभ देता है। ये इसको अड़ूसा कहते हैं। ये देख लीजिए साथियों, ये अड़ूसा है। ये लगा है, एक हर जगह नहीं मिलता है। उत्तम मिट्टी जो होती है, जो ऊंचे पे, वहीं पे होता है। छोटा छोटा पौधा होता है, लास्ट बस इतना है, इससे बड़ा नहीं होता है। इसको अड़ूसा कहते हैं। इसका वसा अवलेह भी बनता है, मैं बनाता हूँ। लेकिन अब ये जो है, इस समय अधिकतर श्वास आदमी का फूल रहा है और खांसी भी आ रही है। तो ये स्वदेशी है, प्योर प्राकृत है। इसमें खाद और कोई केमिकल से ये पैदा नहीं हुआ है। इसका देख रेख प्राकृत ने किया है, प्राकृत ने पैदा किया है। बस इसको क्या करना है, तोड़ लेना है। तोड़ के ले जाके पका के चाय की तरह, चाय जैसे आप लोग पीते हैं, चाय को बंद कर दीजिए। बस इसको क्या करिए कि पका के और थोड़ा सा चिटकी भर काली मिर्च डाल के और बस थोड़ा पकने दीजिए। उसके बाद चाय की तरह पी लीजिए, हल्का गर्म ही। सुबह और शाम को कंटिन्यू पीते रहिए। श्वास की समस्या, खांसी की समस्या सब ठीक हो जाएगी। और आशा करता हूँ कि आप लोग हमें सपोर्ट करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे, लाइक करेंगे, शेयर करेंगे। क्योंकि सपोर्ट नहीं करेंगे, मैं 2-3 वीडियो बनाया हूँ, उस पर ना सपोर्ट मिला है, ना कमेंट आया है कोई भी। और प्योर स्वदेशी है, इस पर कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। स्वदेशी को अपनाइए। अगर रोग मुक्त होना चाहते हैं तो आयुर्वेद की तरफ भागिए। आयुर्वेद तो रेडीमेड हो गया, ये देसी उपचार हो गया, ये प्राकृतिक जड़ी का उपचार हो गया। तो इसके तरफ भागिए साथियों, और हमारा सपोर्ट करिए, हमारा मनोबल बढ़ाइए, ताकि मैं एक से एक जड़ी के बारे में डेली बनाता रहूं। 2 दिन तो मैं बनाया ही नहीं हूं। इसलिए नहीं बनाया हूं कि ना सपोर्ट मिला है, ना कमेंट मिला है, ना लाइक मिला है। लेकिन फिर आज सोचा हूं कि डालते रहें, जानकारी लोगों को होती रहे। जब जानकारी होगी तभी हमको, जब सपोर्ट करेंगे तो हमारा और इच्छा करेगा बनाने के लिए। और भी जड़ी के बारे में बताऊंगा, और भी आप लोग कमेंट करके पूछेंगे तो उसके बारे में भी बताऊंगा। तो सपोर्ट करिए प्लीज़, आप लोग सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए। आप लोगों का हम सपोर्ट ढूंढ रहे हैं साथियों। तो कृपया इसको ध्यान से देख लीजिए। ये अड़ूसा जड़ी है, ये श्वास और खांसी में बहुत बढ़िया काम करता है। इसी के साथ अब मैं आशा करता हूँ कि आप लोग बहुत अच्छे से रहें।